ठीक लग रहा है बहुत। हैं? दर्द वर्द बहुत कम है। अच्छा, ये भी ठीक है काफ़ी, लेकिन इसमें अभी पावर नहीं आया तुम्हारा। ये देखो, अभी पावर आना है। रेड तो उसको जल मिक्स रहा कर लो, है। उसको मिक्स कर लो। दोनों तेल हाँ, थोड़ा सा और वो मिक्स। मसल मसल के लगाए। हाँ, मिक्स करके तब धूप लगाओ। में? हाँ, ये दिखाओ, ये देखो। अभी इसमें है, ये तुम्हारा पूरा स्ट्रेट है, ये लॉक है पूरा। ये बहुत ज़्यादा दिनों से था मुझे लगता है। 5 साल। 5 5 साल। साल तो खाली इसका 2 साल तो खाली दर्द में गया। उससे तो चल पा रही थी, उसके बाद पूरी गाड़ी। क्योंकि ये जो स्ट्रेट हुआ है, पूरा लॉक हुआ है फिंगर, ये इसका मतलब ये काफ़ी टाइम हो गया। ये देखो, 5 साल में हुआ ये दोनों लॉक, पहले नहीं था। 5 साल में। और ये देखो, ये सीधा होगा। हाँ, सीधा तो हो गया। बहुत पेन था ना बहुत पहले, इसलिए तो ऐसा हो गया हाथ पैर सब। अभी ठीक है, लेकिन तुम्हारा और नरम नरम हुआ है थोड़ा ये। और खड़े होने में? खड़े होने में ही तो वही, इधर भी कांपता है और इधर दर्द करता है कमर में भी। हाँ, देखो लेट के। वाह, ग्रेट। इसके अंदर ले जाऊंगा, इसके अंदर मुंह ले जाओ, ऐसे कर लो इसको। ठीक हो? और अंदर ले जाओ। हाँ। नाभि में असर होता है। हैं? नाभि में पेट हो रहा, पेन हो रहा है? हाँ, नाभि के उधर बिल्कुल था। सांस लो, एक छोड़ दो, बस। यहीं पे दर्द करता है। यहाँ? हाँ, खड़े जब होती है तो यही तो बात है। हाँ, ढीला छोड़ दो। अब थोड़ा थोड़ा करने दो आज, है? देखो खुल रहा है तुम्हारा ये, बस। और लूज छोड़ दो। ऐसे देखो, दर्द तो नहीं है इसमें? है? है? इसमें भी है? हाँ। इसमें देखो, बस। खुल गया, खुल गया। बस बस बस, कम हो गया। एक सांस लो। और ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ो, ऐसे ढीला छोड़ दो। सांस लो, छोड़ दो, बस। हल्का छोड़ो, हल्का छोड़ो, हल्का छोड़ो, बस। इसको टाइट पकड़ना है, यहाँ टाइट, टाइट पकड़ो, टाइट पकड़ो। सांस लो, एक छोड़ दो। बॉडी ढीला छोड़ो। एक यहाँ पकड़ो, टाइट पकड़ो इसका हाथ। अरे चिल कर। छोड़ दो। ये हाथ ऐसे करो, ऐसे ऐसे हाथ करो। बॉडी को पूरा लूज, बॉडी को पूरा लूज। ढीला छोड़ना एकदम, है? ढीला छोड़ना। इधर अकेले अकेले लगता है इधर जब करती हाँ, छोड़ दो, एक बार छोड़ दो, छोड़ दो। पहले इधर कर देते हैं, फिर ढीला छोड़ दो, डरो मत। एक और छोड़ दो, ढीला छोड़ दो, ढीला छोड़ दो।
बैठो ढीला छोड़ो ढीला छोड़ो ढीला छोड़ दो ऐसे ऐसे रखो सामने देखो हाथ नीचे कर लो तुम हाथ नीचे कर लो सामने देखो ढीला और ढीला खुला स्पाइन और इधर कहीं खुला है। ये भी खुला और नीचे आओ थोड़ा सा पीछे से बस ऐसे बैठो सामने हाथों को नीचे कर लेना एकदम हाथ नीचे सामने देखो लूज यहाँ पे पेन अभी इधर लगा सब नरम है ना सॉफ्ट इसलिए दर्द करता है। और ढीला बस और ढीला चलो अब देखो ठीक है ऐसे करते हो तो इधर भी आवाज़ होता ये भी है। लॉक है हाँ ये है, पहले तो बहुत दर्द था, मुंह खुलता ही नहीं था, चम्मच तक नहीं जाता था मुंह में। अब तो ठीक है। ऐसे करो बंद यहाँ से ये इधर से यहाँ चिपका हुआ है आवाज़ होता है ऐसे करने में। हाँ वो हो जाएगा ठीक वो अर्थराइटिस में ही आता है।